नमस्कार दोस्तों, मैं उषा परियार। देखिए दोस्तों, जिन लोगों को बार बार कफ बनता है और ये कफ भी बहुत लंबे समय तक रहता है, लंबे समय तक अगर कफ बना रहता है तो बहुत सारे रोग व्यक्ति को हो सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो वीडियो है ये इन्हीं लोगों के लिए है, इस कफ से छुटकारा पाने के लिए। तो देखिए, इस वीडियो के अंदर मैं उन लोगों के लिए एक प्रयोग लेके आई हूँ। ये प्रयोग आपको दिन में 3 बार करना होगा और 3 दिन लगातार ये प्रयोग आपको करना है। आपको बहुत जल्द जो ये कफ बनने की जो परेशानी है ना लंबे समय तक, इससे आप एकदम छुटकारा पा सकेंगे। तो चलिए जानेंगे ये प्रयोग कैसे करेंगे। उससे पहले ये जान लें दोस्तों, ये जो प्रयोग के अंदर जो पानी हम काम में लेंगे उसकी विधि वीडियो के अंत में आप देखेंगे। तो चलिए कैसे प्रयोग करते हैं। देखिए, जब 1 गिलास ये हमारा पानी हो जाता है ना, तो ये पानी इतना मतलब गुनगुना से थोड़ा सा तेज गरम हो थोड़ा सा, फिर ताकि हम चुल्लू में उस पानी को ले सकें। चुल्लू में पानी लेने के बाद आप इस तरीके से सूंघेंगे, धीरे धीरे ऊपर की तरफ पानी को ऐसे धीरे धीरे उठाए और आपको महसूस हो यहाँ तक पानी आ गया है, तो उसको रोके रखें। ठीक है, फिर उसके बाद में ऐसे एक नोस्ट्रल बंद करके छिनक दें, फिर दूसरे नोस्ट्रल को बंद करके छिड़क दें। 3 बार तो ये करेंगे। फिर उसके बाद में जो बचा हुआ पानी है ना, उससे आप गरारे करेंगे। तो दोस्तों, ये जो प्रयोग है ना, ये बहुत लाभ पहुंचाएगा आपको। तो आप इस प्रयोग को जरूर करके देखें। तो चलिए अब जानेंगे इस पानी को हम कैसे बनाएं। ये देखिए, फ्राई पैन में हमने 1 गिलास पानी ले लिया और इसको हमने गैस पे चढ़ा दिया। इसके अंदर हमने आधा चम्मच के करीब हमने नमक डाल दिया, आधा चम्मच के करीब हमने हल्दी डाल दी और चुटकी भर हमने जो खाने का सोडा होता है मीठा, वो डाल दिया। इस तरीके से ये पानी जब उबल जाएगा तब हम इसे गैस फ्लेम को बंद करके और नीचे उतार लेंगे।